Hello everyone. In this video, we're going to talk about how metals are extracted from their ores. First, you need to know what exactly are ores. The thing with metals is that they are reactive, so they don't exist alone. They usually react with atmospheric oxygen to form their oxides. So metal usually exists in the form of metal oxides. So we basically have to extract them from their oxides. So there are various ways. It depends on the reactivity of a metal. For example, if you look at the reactivity series that is shown here, so the first five metals, 1, 2, 3, 4, 5, they can only be separated from their oxides through electrolysis. Why? Because they are extremely reactive. So you have to pass electricity through them for them to be able to split. As far as the metals which are below carbon, for example, zinc, iron, and copper, they can be extracted by heating with carbon. For example, there is zinc oxide. So if you heat it with carbon, so carbon displaces zinc and carbon monoxide is formed, right? And similarly, if you react it with iron oxide, so carbon will displace iron from its oxide. So zinc, iron, and copper, you can extract them by heating with carbon. And the last two, you can simply like heat them, like silver oxide ko heat hi karein to, usually silver separate ho jata hai. Anyway, let's talk about extraction of two metals which are in our course. One is iron and the other one is aluminium. Okay. Okay, so iron is extracted from its ore, and the name of its ore is called hematite. Hematite comes from, you must remember, hemoglobin. Heme relates to iron. Okay. So hematite is the ore of iron. Jiska chemical formula hoga Fe2O3. Now hematite mein aur bhi impurities hoti hain. Theek hai? So if you want to extract iron from iron oxide, you will also have to remove some impurities, and we do that in an equipment called blast furnace. It's called blast furnace. I'll just draw a very, very rough sketch of the blast furnace, and then we'll show you the actual thing. So why is it called the blast furnace? Because a blast of hot air is passed through it, and upar se hum isme jo raw materials hain wo add karte hain. Raw materials kya hain? Jo bhi hamare materials hain, starting material jo bhi hai hamara. So dekh lete hain raw materials hai kya hamare paas. Raw materials hain hamare paas, we have iron ore, which is hematite Fe2O3. राइट इसमें हम और क्या डालते हैं, हम इसमें कोक डालते हैं. किसके डालते हैं वो भी डिस्कस कर लेंगे. एंड देन वी आल्सो ऐड लाइमस्टोन. लाइमस्टोन इज कैल्शियम कार्बोनेट. ठीक है, दीज आर द थ्री रॉ मटेरियल्स दैट वी ऐड. अब इनका पर्पस क्या है वो एक करके हम डिस्कस कर लेंगे. एज फार एज आयरन ऑक्साइड इज कंसर्न और इसकी ओर की बात करें, तो इसकी ओर मैंने आपको बताया कि कुछ इंप्योरिटीज भी होती है. जो सबसे मेजर इंप्योरिटी है, मेजर इंप्योरिटी जो इसमें होती है, दैट इज सैंड. मेजर इंप्योरिटी क्या है इसमें? सैंड. ठीक है, सैंड का और क्या नेम होता है? सिलिका भी होता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड भी होता है, सिलिकॉन ऑक्साइड भी होता है. ठीक है, इसका फॉर्मूला क्या होता है? SiO2. ठीक है, तो हमने ये मेजर इंप्योरिटी रिमूव करनी है और हमने अपने आयरन ऑक्साइड में से आयरन को निकालना है. तो जो हमारे मेन रिएक्शंस हैं वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले लेट्स टॉक अबाउट द मेन रिएक्शंस. सबसे पहला रिएक्शन क्या है? देखो, नीचे से आ रही है हॉट एयर यानी कि ऑक्सीजन. ऊपर से क्या आ रहा है? कार्बन भी आ रहा है. कोक क्या है? कार्बन है ना. और क्या आ रहा है? आयरन ऑक्साइड आ रहा है और साथ में लाइमस्टोन आ रहा है. ठीक है, तो मेन रिएक्शंस क्या हैं? जो ऊपर से कार्बन आ रहा है, दैट रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन टू फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड. नाउ दिस रिएक्शन इज एक्सट्रीमली एक्सोथर्मिक, और इस वजह से टेम्परेचर आपका बहुत ज्यादा बढ़ जाता है. जो आपको इस रिएक्शन में जो आपको हाई टेम्परेचर की जरूरत है, वो आपके यहां से निकल आते हैं. जो सारी जो हीट है वो यहां से निकल आती है. हीट्स अप द होल इक्विपमेंट. तो कार्बन डाइऑक्साइड जब है, ये कार्बन डाइऑक्साइड और इनकमिंग कार्बन जो ऊपर से आ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड यहां पर बन जाएगी, वो ऊपर राइज करेगी, और कार्बन अगेन ऊपर से आ रहा है, वो आपस में फिर रिएक्ट करेंगे और क्या बनाएंगे? कार्बन मोनोऑक्साइड. ठीक है, इसको हम बैलेंस कर लेते हैं 2 and 2. और थर्ड जो हमारा मेन रिएक्शन होगा वो ये होगा कि कार्बन मोनोऑक्साइड रिएक्ट करती है आयरन ऑक्साइड के साथ और क्या बनाती है?
और यहाँ पे आयरन बेसिकली सेपरेट हो जाता है. बेसिकली कार्बन इज डिस्प्लेसिंग, नॉट एग्जैक्टली डिस्प्लेसिंग, बट कार्बन इज लाइक पुशिंग आयरन आउट ऑफ आयरन ऑक्साइड. तो ये बेसिकली ये हमारा रिएक्शन है, जो हमारा मेन रिएक्शन है. तो आयरन सेपरेट हो जाता है और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड बनती है. तो इसको हम बैलेंस कर लेते हैं. ओके जी, सो इसको बैलेंस कर लेते हैं. 3 and 3 and 2. तो ये बैलेंस हो गए. ये हमारे थे मेन रिएक्शंस. अब हम बात करते हैं वो रिएक्शंस की जो कि हमारी मेजर इंप्योरिटी रिमूव करने के लिए होंगे, दैट इज सैंड. तो जो सैंड रिमूवल के लिए जो हमारा रिएक्शंस होते हैं वो देख लेते हैं. तो आपको कार्बन का आइडिया हो गया, हमने कार्बन क्यों डाला था. इवेंचुअली इससे कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है, विच एक्चुअली एक्सट्रैक्ट आयरन फ्रॉम इट्स ऑक्साइड. अब सैंड रिमूवल के लिए हम एक्चुअली कैल्शियम कार्बोनेट ऐड करते हैं. कैल्शियम कार्बोनेट हाई हीट में डीकम्पोज हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड बना देता है. अब ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है, दिस थिंग रिएक्ट्स विद सैंड विच इज SiO2 एंड इट फॉर्म्स अ कंपाउंड SaSiO3, इट्स कॉल्ड स्लैग. ठीक है, तो हम स्लैग को रिमूव कर लेते हैं. स्लैग नीचे कलेक्ट हो जाती है. ठीक है, स्लैग यहाँ पे ब्लास्ट फर्नेस के नीचे ही कलेक्ट हो जाती है. हम इसको सिंपली सेपरेट कर लेते हैं. तो आयरन भी यहीं पे हुआ होता है. आयरन भी जो एक्सट्रैक्ट होकर नीचे ड्रॉप हो रहा होता है, यहाँ पे आयरन भी होता है और नीचे आयरन होता है, ऊपर स्लैग होता है. आयरन बीइंग हैवियर वो नीचे होता है. अब सिंपली हम इसको टैप आउट कर लेते हैं, यहाँ से स्लैग निकाल लेते हैं, यहाँ से आयरन निकाल लेते हैं. तो आपको अब एक्चुअल फिगर दिखा देता हूँ, सो आपको बेसिकली आइडिया हो जाएगा कि ये तो मैंने बहुत रफ स्केच था बनाया है. ये जो आयरन है ना भाई, दबे ये सुन ले पहले. अब ये आयरन को हम कहते हैं पिग आयरन. ठीक है, ये पिग आयरन भी कहते हैं, इसको कास्ट आयरन भी कहते हैं. ये आयरन प्योर आयरन नहीं होता, इसके अंदर अराउंड 3-4% कार्बन भी होता है. ठीक है, और वो प्योर आयरन को प्योरीफाई करने के अलग मेथड्स हैं, वो भी देख लेते हैं. वो मैं आपको बिल्कुल बेसिक आइडिया दे देता हूँ, जो अक्सर पूछ लिया जाता है मैं आपको बता दूंगा. सो एज यू कैन सी दिस इज अ ब्लास्ट फर्नेस. तो आयरन, कोक, लाइमस्टोन हमने ऊपर से ऐड किए, ये रॉ मटेरियल हैं. तो ये मेजर रिएक्शंस हैं हमारे. हॉट एयर ब्लास्ट लेफ्ट राइट से आ रहा है, जिससे ऑक्सीजन आ रही है अंदर सिस्टम के अंदर, जो कि किसके साथ रिएक्ट कर रही है, कार्बन के साथ भी रिएक्ट कर रही है. यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है, कार्बन मोनोऑक्साइड आयरन को निकाल देता है और आयरन यहाँ पे जमा हो जाता है. और कैल्शियम कार्बोनेट कैल्शियम ऑक्साइड बनाता है, विच रिएक्ट्स विद SiO2 एंड फॉर्म्स स्लैग. और स्लैग नीचे से गठी हो जाती है सिंपली. आप यू कैन सिंपली सेपरेट इट, बोथ आयरन एंड स्लैग. मैंने आपको बताया था कि वो पिग आयरन होता है. ये आप बेसिक आइडिया ले लो कि पिग आयरन बेसिकली हम इसको आगे ट्रीट कैसे करते हैं. हम एक कन्वर्टर के अंदर इसको डालते हैं पिग आयरन को, और उसमें एक इस तरह से लैंप्स होती है. ठीक है, उसमें जाती है ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन से हम पास करते हैं तो जो भी कार्बन होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड बन के रिमूव हो जाता है. तो यू इवेंचुअली गेट प्योर आयरन विच इज कॉल्ड रॉट आयरन. ऑल्दो ये अब नहीं है कोर्स में आपके. ठीक है, जस्ट गिविंग अ बेसिक आइडिया, मे बी वो आपसे पूछ ले सम टाइम डाउन द लाइन. ओके जी, लेट्स टॉक अबाउट रस्टिंग ऑफ आयरन. ये मैंने पिछली वीडियो में थोड़ा सा आपको हिंट दे दिया था, फिर मैंने सोचा कि मैं करवा ही दूं. रस्टिंग ऑफ आयरन बेसिकली होती क्या है. आयरन व्हेन इट इज एक्सपोज्ड टू ऑक्सीजन एंड वाटर, when it is exposed to oxygen and water, it undergoes a redox reaction. It undergoes a redox reaction and forms its oxide, which is called hydrated iron oxide. Hydrated iron 3 oxide. बल्कि yes, iron 3 oxide होती है. ठीक है, ये orange से color की होती है, like you can see. इसके प्रिवेंशन मेथड भी काफी इंपॉर्टेंट है, और आपसे अक्सर पूछ लेते हैं कि रस्टिंग किन कंडीशंस में होती है, व्हिच इज प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड रिएक्शन एंड यू शुड नो दैट इट्स अ रीडॉक्स रिएक्शन बिकॉज ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन आर हैपनिंग साइमल्टेनियसली इन इट. ओके, एज फार एज द रिएक्शन इटसेल्फ इज कंसर्न, वो मैं ऐसे है नहीं ऐसे वो सिलेबस में, लेकिन चलो मैं लिख देता हूँ. बेसिकली होता है कि आयरन रिएक्ट विद ऑक्सीजन एंड वाटर. अब जितने भी वाटर मॉलिक्यूल्स होंगे मैं एक्स लिखा है उनको, उस हिसाब से फिर आपके
जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन जो हाइड्रेटेड वाटर जो है इसके साथ जो लग रहा है, उतना ही वाटर, जितने वाटर मॉलिक्यूल्स यहाँ पे होंगे उतना ही एक्स यहाँ पे होगा बेसिकली। ठीक है, तो मैं एक जनरल सा आपको रिएक्शन लिख के दे रहा हूँ, यू कैन रिमेम्बर इट जस्ट फॉर सेफ साइड, याद रख लो, रस्टिंग ऑफ आयरन का रिएक्शन ये होता है। अच्छा, तो बेसिकली रस्ट को प्रिवेंट कैसे करते हैं, रस्टिंग या क्रोजन एक ही बात है, तो रस्ट को प्रिवेंट कैसे करते हैं, देखो दो मेथड्स हैं, एक बैरियर मेथड होते हैं, कॉल्ड बैरियर मेथड्स होते हैं, एंड देन देयर इज सेक्रिफिशियल प्रोटेक्शन। ठीक है, बैरियर मेथड्स क्या हैं, बैरियर मेथड्स होते हैं बेसिकली आप यू क्रिएट अ बैरियर बिटवीन आयरन एंड एयर। अब एयर से एक्सपोज इस वजह से नहीं होने दे रही क्योंकि एयर में ऑक्सीजन भी है और वाटर भी है, विच इज लाइक द रेसिपी फॉर क्रोजन। तो बैरियर मेथड्स में क्या होता है, कौन कौन से मेथड्स हैं, सबसे पहले पेंटिंग, यू विल ऑफन सी गेट्स वगैरह के ऊपर पेंट कर दिया जाता है, जैसे यू कैन सी इन दिस पिक्चर के पेंट कर रहे हैं वो। ठीक है, गेट्स वगैरह के ऊपर पेंट कर दिया जाता है, विच एक्ट एज अ बैरियर बिटवीन आयरन एंड एटमोसफेयर, जिसमें ऑक्सीजन भी है और वाटर भी है। ऑल्सो आप ग्रीसिंग कर देते हो, जो मूविंग पार्ट्स होते हैं अक्सर मशीन के ऊपर ग्रीसिंग होती है, दे एक्ट एज अ लेयर। ठीक है, एक बैरियर बन जाता है वो भी बिटवीन एयर एंड स्टील और आयरन। और क्या कर सकते हैं आप, इलेक्ट्रोप्लेट कर सकते हैं आप, बिना वे आप एक मेटल को दूसरे पे डिपॉजिट कर सकते हैं। ठीक है, जो जिंक को अगर आप डिपॉजिट करो तो उसको हम गैल्वेनाइजिंग कहते हैं। ठीक है, अगर आप पर्टिकुलरली जिंक को इलेक्ट्रोप्लेट करो या जिंक की कोटिंग कर दो आयरन के ऊपर, जिसको हम क्या कहते हैं, गैल्वेनाइजिंग। जिंक जो है वो आयरन से ज्यादा रिएक्टिव होता है, तो जिंक को जो है आप एज अ गैल्वेनाइजर यानी कि एज अ बैरियर मेथड भी यूज कर सकते हो, और जिंक को आप एज अ सेक्रिफिशियल प्रोटेक्शन भी यूज कर सकते हो। सेक्रिफिशियल प्रोटेक्शन क्या होती है, सेक्रिफिशियल प्रोटेक्शन में ये होती है बेसिकली कि मोर रिएक्टिव मेटल सेक्रिफाइसेस इटसेल्फ, ठीक है, टू सेव अ लेस रिएक्टिव मेटल व्हिच इन कोरोजन केसेस आयरन। ठीक है, तो आप बेसिकली कोटिंग नहीं करते, आप उसके अराउंड ज्वाइन कर लो, जैसे देखो ये आयरन है ना, इसके अराउंड ये देखो ये ब्लॉक लगा हुआ है मैग्नीशियम का, सिंस मैग्नीशियम इज मोर रिएक्टिव, मैग्नीशियम विल सेक्रीफाइस इटसेल्फ एंड इट विल सेव आयरन। मैग्नीशियम भी यूज कर सकते हो, इस तरह से आप जिंक भी यूज कर सकते हो, एनी मेटल दैट इज मोर रिएक्टिव देन आयरन यू कैन यूज इट फॉर सेक्रीफिशियल प्रोटेक्शन। तो आप जो भी मेटल यूज करोगे, सिंस इट्स मोर रिएक्टिव और सेक्रीफाइसिंग इटसेल्फ को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, सेक्रीफाइस करने का मतलब ये है कि वो खुद ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर जाएगी, एटमोस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ, ठीक है, बट आयरन को अफेक्ट नहीं करने होने देगी। एंड सिंस आई वाज सेइंग कि जो जिंक है वो एज अ बैरियर मेथड भी यूज कर सकते हैं, यू कैन ऑल्सो यूज इट फॉर सेक्रीफिशियल प्रोटेक्शन, दैट एक्चुअली मीन्स दैट आप इसको एग्जैक्टली सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। तो आई थिंक आपको बेसिक आइडिया हो गया होगा कि कैसे प्रिवेंट करते हैं हम रस्ट को, बाकी कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे आगे जाके तो और क्लियर हो जाएगा। अच्छा भाई, आगे आती है एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम भी अपने ऑक्साइड की फॉर्म में होता है, यानी कि अपने ओर की फॉर्म में होता है, और उसकी ओर का नाम होता है बॉक्साइट। ठीक है, बॉक्साइट फॉर्मूला क्या है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड Al2O3, इसको हम एक और नाम से भी बुलाते हैं, वी कॉल इट एल्यूमिना। ठीक है, अब इलेक्ट्रॉल आपको ये पता है कि भाई अगर तो उसको तुमने कार्बन से कर लिया था, नहीं फिर रिमेम्बर एल्यूमिनियम पहले पांच मेटल्स में से था, इसकी हमें क्या करनी पड़ेगी, इसकी हमें इलेक्ट्रोलिसिस करनी पड़ेगी फॉर सेपरेशन। ठीक है, ये रिएक्टिव मेटल होता है, यू हैव टू डू इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ एल्यूमिनियम ऑक्साइड यू नो टू एक्सट्रैक्ट एल्यूमिनियम। तो अब हमें ये भी पता है कि इलेक्ट्रोलिसिस के लिए, अब इसको अगर मुझे ब्रेक डाउन करना है इसका, इसको इसको आयनाइज करना है, इसको इसके आयन्स में ब्रेक करना है, तो इधर मैं इसको पानी में डिजोल्व करूं, क्योंकि वो पानी में डिजोल्व होते नहीं है मेटल ऑक्साइड्स, तो मेरे पास दूसरा ऑप्शन क्या होता है, इसको मेल्ट करूं। ठीक है, लेकिन इस मसला ये है कि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है इट इज ग्रेटर देन 2000 डिग्री सेल्सियस, विच मेक्स द होल प्रोसेस सो एक्सपेंसिव कि इसको निकालने का कोई फायदा ही नहीं होगा। तो व्हाट डू वी डू, वी हम ये करते हैं कि हम उसमें एक इम्प्योरिटी डाल देते हैं, वी एड एन इम्प्योरिटी। इम्प्योरिटी का नाम क्या है, क्रायोलाइट। फॉर्मूला क्या है, NHUAlF6। ठीक है, अब इम्प्योरिटी, इफ यू रिमेम्बर काइनेटिक पार्टिकल थ्योरी में हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि
जब भी आप किसी चीज में किसी प्योर सब्सटेंस में कोई इम्प्योरिटी ऐड करते हैं तो उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है और मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाता है। तो इम्प्योरिटी डालने से ये जो पूरा जो इसका मेल्टिंग पॉइंट है एल्यूमिनियम का वो कहाँ पे आ जाता है, अराउंड 800 लेस देन 800 डिग्री सेल्सियस तक आ जाता है, विच मेक्स द प्रोसेस ऑफ सेपरेशन फिजिबल। तो ये अक्सर आपसे पूछ लेता है कि मेल्टिंग पॉइंट रिड्यूस कैसे करते हैं, तो आप बताएंगे क्रायोलाइट डालते हैं, ठीक है, या आप क्रायोलाइट क्यों डालते हैं, तो रिड्यूस द मेल्टिंग पॉइंट, और टू रिड्यूस द मेल्टिंग पॉइंट वो मेल्टिंग पॉइंट रिड्यूस कैसे करते हैं, बेसिकली आप एल्यूमिनियम को डिजोल्व करवाते हैं, ठीक है, क्रायोलाइट एक्ट एज अ सॉल्वेंट फॉर एल्यूमिनियम ऑक्साइड एंड इट रिड्यूसेस द मेल्टिंग पॉइंट, दैट शुड बी योर कंप्लीट आंसर, ठीक है। तो इसका इसका वो देख लेते हैं हम लोग जो इक्विपमेंट है, मैं थोड़ा सा रफ स्केच भी बना देता हूँ बेसिक आइडिया देने के लिए। तो हमारे पास ये एनोड्स होते हैं, ठीक है, होना क्या है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का ब्रेक डाउन होना है उसके आयंस में, तो कौन से दो आयंस बनेंगे इसके, एल्यूमिनियम आयन बनेंगे और ऑक्साइड आयन बनेंगे। तो कैथोड पे कैटाइन्स जाते हैं, तो कैथोड पे जाएगा एल्यूमिनियम, ठीक है, एल्यूमिनियम तीन इलेक्ट्रॉन कम है इसमें तो तीन इलेक्ट्रॉन वो गेन करेगा, गेन हमेशा लेफ्ट पे करते हैं, तो एल्यूमिनियम मेटल होगा। यहाँ पे कैथोड कहाँ है, ये जो पूरी ये जो कंटेनर है ये जो भी है, ठीक है, ये जो पूरी वॉल है पूरा क्या है, दिस इज अ कैथोड, किससे बना हुआ है, ग्रेफाइट से या कार्बन से बना हुआ है, ठीक है। तो पूरा एल्यूमिनियम कहाँ पे आके, यहाँ पे, यहाँ पे आके इकट्ठा होता जाएगा, यहाँ पे आके एल्यूमिनियम आयंस अट्रैक्ट होंगे, इलेक्ट्रॉन्स गेन करेंगे और एल्यूमिनियम यहाँ पे डिपॉजिट होता जाएगा, ठीक है। और एनोड पे हमारे पास क्या जाएगा, एनोड पे हमारे पास ऑक्साइड आयन जा रहे, दो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है इसमें तो ये ऑक्सीजन आइटम बना देगा, तो इलेक्ट्रॉन लूज करके वी नो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की फॉर्म में एग्जिस्ट करती है, तो O2 बनाने के लिए दो ऑक्साइड आयंस लेंगे आप, जो कि चार इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे, ठीक है। तो ये ऑक्साइड, ये जो ऑक्साइड आयंस है कहाँ जाएंगे, एनोड पे, ये एनोड्स हैं, ये भी किसके हैं, ग्रेफाइट के एनोड्स हैं, कार्बन के एनोड्स हैं, और बेसिकली ये आपका रॉ मटेरियल्स जा रहे होते हैं यहाँ से। अच्छा जी, ठीक है, अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि एनोड जो है वो ग्रेफाइट का बना हुआ है और यहाँ पे जा कौन रही है, ऑक्सीजन, तो ग्रेफाइट क्या होता है, बेसिकली कार्बन ही होता है, तो ये दोनों आपस में रिएक्ट करके क्या बना देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। इस वजह से ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो एनोड है ना ये डिप्लीट होना शुरू हो जाता है, इट गेट्स ईटन अवे, खाया जाता है, इट गेट्स ईटन अवे, डिप्लीट होना शुरू हो जाता है, सो यू हैव टू रिप्लेस एनोड्स रेगुलरली। सो दे विल ऑफन आस्क यू कि व्हाई एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम एनोड्स को आपको बार बार रिप्लेस करना पड़ता है, तो आप सिंपली उनको बताओगे क्योंकि ऑक्सीजन आती है एनोड पे एंड कार्बन रिएक्ट्स विद एनोड, क्योंकि एनोड मेड इज मेड अप ऑफ कार्बन, तो उसका रिएक्ट करता है एंड इट गेट्स डिप्लीटेड, सो दे हैव टू बी रिप्लेस्ड। नाउ लुक एट, नाउ लेट्स लुक एट द एक्चुअल फिगर, अच्छा अभी ये देखो, ये तरह बेहतर समझ आएगी, ये बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया इसको इलेक्ट्रोड्स को, ये हमारे एनोड है, सो दिस इज आर एनोड, ठीक है, और ये जो आपका ये एक कार्बन की केसिंग है, ये लाइनिंग है और ये इलेक्ट्रोड है आपका ना, ये वाला जो रेड पोर्शन है, लेट मी मेक इट ब्लैक से आपको नजर आएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे सारा का सारा एल्यूमिनियम इकट्ठा होगा, आपको डायग्राम बनाने के लिए तो कभी भी नहीं आएगी, वो मैक्सिमम आपसे पूछता है कि एनोड और कैथोड किस चीज के बने होते हैं, दोनों कार्बन के बने होते हैं, ठीक है। तो कार्बन बेस गैस फिल्टर में कौन सी गैस जा रही होगी, कार्बन डाइऑक्साइड ही जा रही होगी, या किसी केस में अगर इनकम्प्लीट कंबशन हो गया तो कार्बन मोनोऑक्साइड चली जाएगी, ठीक है। यहाँ पे क्या है आपका, ये वो आपका इलेक्ट्रोलाइट है, इलेक्ट्रोलाइट क्या आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इट इज डिसॉल्वड इन क्रायोलाइट, तो टेम्परेचर इसका कितना हो गया, मेल्टिंग पॉइंट इसका कितना है, 950 डिग्री सेल्सियस, मैंने 800 बोला था, इसी रेंज में ही होता है एनीवे, 950 याद कर लो, मसला नहीं, बट इसे टेम्परेचर भी वो पूछता नहीं, ठीक है। तो ये बेसिकली एक्सट्रैक्शन है एल्यूमिनियम की। अच्छा वो पूछता है अक्सर, इफ ही इज गोइंग टू आस्क यू अबाउट द प्रॉपर्टीज एंड यूजेस ऑफ एल्यूमिनियम, एंड दे ऑफन आस्क यू अबाउट द प्रॉपर्टी एंड द रिलेटेड यूज, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल एल्यूमिनियम की प्रॉपर्टी होती है कि इट्स लाइट, ठीक है, इसकी डेंसिटी इतनी ज्यादा नहीं होती, या इसकी प्रॉपर्टी होती है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, या इसकी लाइट का, लाइट को लो डेंसिटी पे लिख लेता हूँ, ठीक है, या इसकी एक और प्रॉपर्टी होती है कि एंटी कोरोसिव होती है, ये आपको पता होना चाहिए,
अच्छे से पता होना चाहिए। मैंने बताया भी था उसमें, जब मेटल्स एंड रिएक्टिविटी सीरीज की वीडियो में बताया था कि एल्यूमिनियम के ऊपर एक एल्यूमिनियम ऑक्साइड की लेयर होती है, विच मेक्स इट अनरिएक्टिव। इस वजह से कोरोड भी नहीं होती, कुछ भी नहीं होता इसको, इवन पानी के साथ भी रिएक्ट नहीं करती इस वजह से। और क्या है इसकी प्रॉपर्टी होती है, मैलिएबल। ठीक है, अब इनके यूजेस कर लेते हैं। अच्छा, सिंस मैलिएबल तो ये अक्सर किचन फॉइल में यूज होती है ना, एल्यूमिनियम फॉइल है उसमें यूज होती है। लो डेंसिटी है तो अक्सर एयरप्लेन एयरप्लेन बॉडीज में यूज होती है, एयरप्लेन्स में, एयरप्लेन्स की बॉडीज से बनी होती है। गुड कंडक्टर है, इलेक्ट्रिसिटी की गुड कंडक्टर है। ठीक है, इसके अलावा क्या है, हीट की गुड कंडक्टर है। इलेक्ट्रिसिटी की लो डेंसिटी के अलावा, लो डेंसिटी और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, दे कंबाइन टू फॉर्म अ यूज, जो कि क्या है, ओवरहेड केबल्स। ओवरहेड केबल्स एल्यूमिनियम के समटाइम्स बनाते हैं आप, क्योंकि वो लाइट होती हैं। बाकी गुड कंडक्टर ऑफ हीट भी होती है, तो इस वजह से सॉसपैन्स वगैरह में भी यूज होती है। ठीक है, सबसे कन्वीनियंट बताया क्या है, इट्स मैलिएबल टू यूज इन किचन फॉइल। अक्सर एक ही पूछेगा वो आपसे, लो डेंसिटी पूछेगा तो आपको पता होना चाहिए एयरप्लेन बॉडीज में यूज होती है। एंटी कोरोसिव है तो एंटी कोरोसिव कितनी सारी चीजों इसमें यूज होती है, आपकी फूड पैकेजिंग में यूज होती है, यहाँ पे लिखा भी हुआ होगा, फूड पैकेजिंग में भी यूज होती है आपकी। एंटी कोरोसिव विंडोज होती है आपकी, जहां पे भी एंटी कोरोसिव आपको चीजें चाहिए वहां पे ये बेसिकली यूज होगी। ओके जी, एल्यूमिनियम इज डिपॉजिटेड एट द डैश। एल्यूमिनियम डिपॉजिट होता है कैथोड पे। कैथोड क्या होता है, अट्रैक्ट्स कैटाइन, सो नेगेटिव इलेक्ट्रोड होता है। सो आंसर सी होगा या डी होगा। एंड इट कैन बी डिड्यूस दैट एल्यूमिनियम इज डैश सोडियम इन द रिएक्टिविटी सीरीज, इस तरह से कुछ होगा। तो एल्यूमिनियम जो है वो वैसे तो एल्यूमिनियम जो है वो बिलो ही होता है, तो डी बन रहा है इसका आंसर। यहाँ से कुछ कट गया यहाँ से। एनीवे, मेटल्स यूजली अकर इन द ओर कंबाइंड विद अनदर एलिमेंट। विच मेटल इज लीस्ट लाइकली टू अकर कंबाइंड विद अनदर एलिमेंट। जो मेटल सबसे कम रिएक्टिव होगा वो उसका उतना, उसकी टेंडेंसी कम होगी ना किसी के साथ कंबाइन करने की। तो रिएक्टिविटी सीरीज में सिल्वर सबसे नीचे है, तो ये कब सबसे कम रिएक्टिव है। विच एलिमेंट कैन ओनली बी एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम इट्स ओर यूजिंग इलेक्ट्रोलिसिस। ऊपर वाले पांच में मेटल्स में क्या था, कैल्शियम था। आगे चलते हैं, विच रीजन फॉर रिसाइकलिंग इज नॉट करेक्ट। स्क्रैप आयरन इज ऑफन रिसाइकल, इट रिड्यूसेज द अमाउंट ऑफ पोल्यूशन। ये ठीक है, नॉट करेक्ट चूज करना है आपने। इट रिड्यूसेज द नीड टू कलेक्ट द स्क्रैप आयरन, ये कोई रीजन नहीं है रिसाइकलिंग ना करने की, रिसाइकलिंग करने की ये कोई रीजन नहीं है। अच्छा जी, पोजिशन ऑफ मेटल एम इन द रिएक्टिविटी सीरीज इज शोन। तो मेटल एम एग्जिस्ट करिए सोडियम और एल्यूमिनियम है। ठीक है, विच मेथड विल बी यूज टू एक्सट्रैक्ट एम फ्रॉम इट्स ओर। अच्छा, रिडक्शन तो नहीं होने वाले इसकी इनमें से किसी की भी, क्योंकि एल्यूमिनियम और सोडियम के दरमियान में है ये, इसका मतलब है ये इसकी इलेक्ट्रोलिसिस ही होनी है, तो इलेक्ट्रोलिसिस की मोल्टन ऑक्साइड की होगी बी। सम मेटल्स कैन बी ऑब्टेन्ड बाय द रिडक्शन ऑफ देयर ऑक्साइड विद हाइड्रोजन, विच लाइन ऑफ द टेबल इज करेक्ट। अच्छा, हाइड्रोजन से सिर्फ वो ही मेटल्स ऑब्टेन होंगे जो हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव, तो कौन कौन से, हॉट कप ऑफ मिंटी स्वीट पेप्सी मरकरी वगैरह है। ठीक है, तो एल्यूमिनियम तो नहीं होगा, कॉपर हो जाएगा, सिल्वर भी हो जाएगा, वो भी नीचे होता है, सोडियम भी नहीं होगा, बी वुड बी योर आंसर। हाँ ठीक है, एल्यूमिनियम नहीं होगा, कॉपर हो जाएगा क्योंकि हॉट कप है, सिल्वर भी नहीं होगा क्योंकि सिल्वर भी नीचे आता है, स्वीट होता है सिल्वर ना, और सोडियम ऊपर होता है, तो ये भी नहीं होगा। विच शो करेक्टली कंपेयर्स हाई कार्बन स्टील्स एंड लो कार्बन स्टील्स। अच्छा, यहीं पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। हम बेसिकली जब कार्बन निकाल लेते हैं, सॉरी आयरन एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, तो हम उसकी डिफरेंट जो है वो उसकी एलॉयज बनाते हैं ना। उसमें एक एलॉय है स्टील, जिसमें कार्बन जो है वो कम या ज्यादा अमाउंट में होता है। अब हाई कार्बन स्टील है, लो कार्बन स्टील है, देखो लो कार्बन होगा स्टील होगा, यानी कि कार्बन कम अमाउंट में होगा और आयरन ज्यादा होगा, तो वो जो एलॉय बनेगा आपका वो क्या होगा, दैट वुड बी अ बिट सॉफ्टर। हाई कार्बन स्टील गोइंग टू बी अ बिट हार्डर। वी नो कि जितना ज्यादा मिक्स करते जाते हैं आप उतना हार्ड होता जाता है, क्योंकि उतना स्ट्रक्चर उसका डिस्टॉर्ट होता जाता है एलॉय का। तो हाई कार्बन स्टील आर गोइंग टू बी स्ट्रॉन्गर एंड लो कार्बन स्टील आर गोइंग टू बी मोर ब्रिटल, नॉट नो ब्रिटल नहीं होंगे वो, मेटल सेम ब्रिटल नहीं होंगे, मोर इजिली शेप्ड, या दैट वुड बी बेटर। क्वेश्चन नंबर 8,
Which other raw materials is added in this extraction? आयरन इस इसमें कौन कौन सा शो किया हुआ? बॉक्साइट तो अपने ही ऐड करते हैं, तो एल्यूमिनियम की ओर होती है, क्राइवेलाइट भी वहीं पे ऐड करते हैं. यू ऐड लाइमस्टोन. स्लैग आपका बनता है, स्लैग इज नॉट अ रॉ मटेरियल. रॉ मटेरियल होता है जो मटेरियल दैट यू यूज फॉर टू मैन्युफैक्चर समथिंग. विच आइटम इज मेड फ्रॉम माइल्ड स्टील? माइल्ड स्टील वो होगा जो कि स्ट्रांग तो होगा लेकिन मैलिएबल होगा, कार बॉडीज में यूज होगा. ठीक है. आयरन रस्ट, क्योंकि कार बॉडी यू वॉन्ट कार बॉडीज टू बी स्ट्रांग एंड एट द सेम टाइम यू वॉन्ट कार बॉडीज टू बी एबल टू यू नो उनकी जो बॉडी है उनको किसी भी आप शेप में ढाल सको, तो उसके लिए यू वॉन्ट देम टू बी मैलिएबल. हाई कार्बन स्टील आप इसमें यूज नहीं करेंगे. विच मेथड विल नॉट स्लो डाउन द रेट ऑफ रस्टिंग? कॉपर अटैच करने से कोई फायदा नहीं होगा, कॉपर इज मोर रिएक्टिव देन आयरन. तो कॉपर इज नॉट मोर रिएक्टिव देन आयरन है, कॉपर कम रिएक्टिव आयरन से. तो आयरन ने तो जो है वो आराम से रस्टिंग हो जानी आयरन की. अगर यहाँ पे कोई आयरन से ज्यादा रिएक्टिव मेटल होता तो फिर वो ऑप्शन जो है वो फिर ये स्लो डाउन करता. उसने कहा कौन रेट ऑफ रस्टिंग को स्लो डाउन नहीं करेगा, इससे कोई फायदा नहीं होगा. प्लास्टिक से कोट करोगे स्लो होगी, जिंक से कोट गैल्वेनाइज करोगे होगी स्लो, पेंट करोगे होगी. ठीक है, ये दोनों बैरियर मेथड्स हैं, तीनों बैरियर मेथड्स हैं जो की ये तीनों से होगी, इसका कोई फायदा नहीं होगा. ए का विश यूज ऑफ चांसेस आर रिमूव फ्रॉम द बॉटम ऑफ द ब्लास्ट फर्नेस. हमने अभी सीखा था एक फ्लैग निकलता है और एक आयरन निकलता है. 2 and 4. Which solid substances are fed into the top of the blast furnace? We add carbon, which is in the form of coke, and we add limestone. So 1 and 3. Achha. Which diagram correctly illustrates the conditions necessary for the rusting of iron, and also the metal that can be used to prevent rusting? So you need oxygen and water. So A bhi nahi hoga, B bhi nahi hoga, because water nahi hai usme. So ab isme se iron ke upar yahan pe magnesium laga hua, yahan pe copper laga hua. तो मैग्नीशियम इज मोर रिएक्टिव देन आयरन, तो ये सैक्रिफाइस सैक्रिफिशियल प्रोटेक्शन यहाँ पे होगी, यहाँ पे नहीं होगी. तो अगला क्वेश्चन है, इन द एक्सट्रैक्शन ऑफ आयरन कार्बन मोनोऑक्साइड एक्ट एज अ, क्या करता है कार्बन मोनोऑक्साइड? आयरन ऑक्साइड में से ऑक्सीजन रिमूव कर देता है, राइट? ठीक है, तो क्या होगा ये कार्बन मोनोऑक्साइड किस तरह एक्ट करेगा? एज अ रिड्यूसिंग एजेंट एक्ट करेगा. रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है? जो दूसरों को रिड्यूस कर देता है. और रिडक्शन की एक डेफिनेशन क्या है? रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन. ठीक है, आगे चलते हैं. विच इक्वेशन फॉर रिएक्शन द ब्लास्ट फर्नेस शोज द फॉर्मेशन ऑफ द रिड्यूसिंग एजेंट? रिड्यूसिंग एजेंट कार्बन मोनोऑक्साइड है ना, तो ये बन रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये उसकी इक्वेशन है. एन एलॉय ऑफ एल्यूमिनियम इज यूज इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ एयरक्राफ्ट, वाई इज प्योर एल्यूमिनियम नेवर यूज? क्योंकि सॉफ्ट होगा ना, टू मैलिएबल होगा. ठीक है, डायग्राम शोज द अपैरेटस दैट कैन बी यूज टू एक्सट्रैक्ट एल्यूमिनियम. What are J, K and L? ये हमारे एनोड्स हैं, ये हमारा इलेक्ट्रोलाइट है, और ये हमारे, ये आपका वो है ना, आयरन इकट्ठा हो रहा है. ठीक है, तो J क्या आपका एनोड है. एनोड क्या होता है? टेट्राक्स एनाइंस. नेगेटिव होते हैं एनाइंस, तो वो पॉजिटिव होगा, तो सी होगा आंसर, या डी होगा. तो K क्या होगा आपका, क्या आपका वो है क्रायोलाइट हैज डिसॉल्व्ड एल्यूमिनियम ऑक्साइड, क्रायोलाइट और एल्यूमिनियम ऑक्साइड, और एल आपका सिंपल एल्यूमिनियम. ठीक है, तो डी. ओके, आगे चले. अच्छा, डिस्क्राइब द एसेंशियल रिएक्शंस टेकिंग प्लेस इन द ब्लास्ट फर्नेस. तो क्या हो रहा होता है, डिस्क्राइब करने का कहा है उसने. कार्बन रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन टू फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड in an exothermic reaction. Just to be safe and tell the examiner that you know your stuff, why don't you write the equation as well? Carbon reacts with oxygen to form carbon dioxide. Very simple equation. उसके बाद carbon monoxide, sorry, carbon dioxide reacts with carbon to form कार्बन मोनोऑक्साइड. ठीक है, इन एन एंडोथर्मिक रिएक्शन. ये एंडोथर्मिक होता है, इसे टेम्परेचर थोड़ा नीचे चला जाता है ब्लास्ट फर्नेस का. ठीक है, उसके बाद ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है, इट एक्ट एज अ रिड्यूसिंग एजेंट. यहाँ पे भी रिएक्शन लिख दो,
वो वाला कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्ट विद कार्बन टू फॉर्म मोनो, बल्कि हो गया ना, ठीक है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड एक्ट एज अ रिड्यूसिंग एजेंट, कार्बन मोनोऑक्साइड एक्ट एज अ रिड्यूसिंग एजेंट, एजेंट एंड रिएक्ट रिएक्ट्स विद आयरन ऑक्साइड टू प्रोड्यूस आयरन एंड क्या बनता है साथ में, कार्बन डाइऑक्साइड। ये भी वो वाला रिएक्शन लिख देना यहाँ पे, और आखिरी रिएक्शन क्या होगा, कैल्शियम कार्बोनेट वाले दो रिएक्शंस लिख दो। वैसे तो काफी होगा इतना भी, लेकिन क्योंकि एसेंशियल रिएक्शंस यही वाले हैं ना, बाकी वो वाला जो रिएक्शन, ये मेन रिएक्शन है जो तीन है जो मैंने हेडिंग में भी लिखे थे, वो एक इम्प्योरिटी रिमूव करने वाले, जस्ट टू बी सेफ। और भी लिख देना, मेरे पास स्पेस खत्म हो गई तो मैं वो लिख नहीं रहा। दिस इज जस्ट टू गिव यू एन आइडिया कि लिखना कैसे। ये मैंने मेटल्स एंड रिएक्टिविटी सीरीज में भी, इफ आई रिमेम्बर इट राइट, तो मैंने लिखा था इस तरह का क्वेश्चन, मैंने कुछ करवाया है। वो क्या कह रहा है, आयरन है उसके बाद एलॉय आयरन का, तो वो कह रहा है यूज द डायग्राम्स बिलो टू एक्सप्लेन व्हाई एन एलॉय ऑफ आयरन मैंगनीज इज लेस मैलिएबल देन प्योर आयरन। तो सिंपली बताएंगे आप कि जो आपका एलॉय ऑफ आयरन मैंगनीज है, इसका स्ट्रक्चर इज गेट्स डिस्टॉर्टेड, इसका स्ट्रक्चर इज डिस्टॉर्टेड बाय बिकॉज ऑफ ऑड शेप मॉलिक्यूल्स, बिकॉज ऑफ ऑड शेप ऑफ पार्टिकल्स विच मेक्स इट डिफिकल्ट टू स्लाइड। तो क्या लिखेंगे आप, आप लिख सकते हैं कि एलॉय ऑफ आयरन हैज ऑड शेप्ड पार्टिकल्स विच मेक्स द स्ट्रक्चर डिस्टॉर्टेड डिस्टॉर्टेड अनलाइक प्योर आयरन। Therefore, alloy is less malleable because layers cannot slide over each other easily. Because layers cannot slide over each other easily. ठीक है, गिव द इक्वेशन फॉर द रिएक्शन दैट अकर एट इलेक्ट्रोड ड्यूरिंग द इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ एल्यूमिनियम ऑक्साइड। तो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पे कौन जाता है, नेगेटिव आयन, तो ऑक्साइड आयन जाएगा, वो अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज कर देगा, और नेगेटिव इलेक्ट्रोड पे एल्यूमिनियम आयन जाएगा, वो अपने इलेक्ट्रॉन्स गेन कर लेगा। Explain why aluminium does not corrode in moisture, because it has a protective layer of aluminium oxide which makes it unreactive. ये मैंने क्वेश्चन करवाया भी था मेटल रिएक्टिविटी सीरीज में। अंडरग्राउंड पाइप्स रस्ट इजीली, मैग्नीशियम अटैच कर दोगे तो वो नहीं करेंगे, तो क्या होता है। एक्सप्लेन दिस फॉर्म ऑफ रस्ट प्रिवेंशन, नेम द मेथड, दिस टाइप ऑफ रस्ट प्रिवेंशन मेथड इज कॉल्ड सैक्रिफिशियल प्रोटेक्शन, इन विच मैग्नीशियम विल मैग्नीशियम विल रिएक्ट विद एयर एंड सेक्रीफाइस इटसेल्फ टू प्रोटेक्ट आयरन फ्रॉम रस्टिंग। स्टेट व्हाई ईच ऑफ द फॉलोइंग कंपाउंड्स आर नीडेड इन अ ब्लास्ट फर्नेस। तो हीमाटाइट क्यों चाहिए होता है, हीमाटाइट क्या सोर्स ऑफ आयरन ऑक्साइड है, ठीक है। लाइमस्टोन क्यों चाहिए, टू रिमूव सैंड, और कोक क्यों चाहिए, टू प्रोड्यूस कार्बन मोनोऑक्साइड। सो दैट्स ऑल फ्रॉम एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स। आई होप आप लोगों को बेसिक आइडिया हो गया होगा इसका, और पास्ट पेपर से और अच्छा आइडिया हो जाएगा। इफ यू वॉन्ट टू आस्क मी एनी क्वेश्चंस, यू कैन ड्रॉप योर क्वेश्चंस इन द कमेंट सेक्शन, सो आई विल डेफिनेटली रिप्लाई।